हाय दोस्तों, आप देख रहे हैं बुलेट गुरु, मैं जितेंद्र और आज हम बात करने वाले हैं कोल्ड स्टार्ट के ऊपर एंड क्यों ये इंपॉर्टेंट है, क्यों आपको करना चाहिए एंड क्या स्टैंडर्ड वे है। तो ये हम जानने वाले हैं इस वीडियो में एंड ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा एक्चुअल में। तो दोस्तों पहले हम जानते हैं कोल्ड स्टार्ट क्यों इंपॉर्टेंट है, बिकॉज पहले जो हम कर रहे हैं वो इंपॉर्टेंट क्यों है वो जानना जरूरी है। तो दोस्तों कोल्ड स्टार्ट इसलिए जरूरी होता है मॉर्निंग में खास तौर से, बिकॉज जो इंजन होता है वो ठंडा हो जाता है, ठीक है। एंड इंजन ऑयल जो होते हैं वो हर एरियाज में ट्रैवल नहीं हो रहे होते हैं, इसीलिए बोलते हैं कि आइडल पे करके, आइडल पे मतलब आपको एक्सीलेटर थ्रोटल नहीं देना है, आपको जस्ट गाड़ी स्टार्ट करना है ताकि जो इंजन ऑयल है वो सारे एरियाज में पहुंच जाए, इंजन का टेम्परेचर मेंटेन हो जाए और फिर उसके बाद जब आप गाड़ी लेके जाएं तो आपकी गाड़ी जो है इनसाइड से तो प्रॉपरली लूब हो, समझ गए। सारे जो इंजन ऑयल है वो हेड पे पहुंच जाए, बाकी जितने भी इनसाइड के पार्टिकल्स हैं उधर पहुंच जाए, ताकि आपके कोई भी प्रॉब्लम फेस ना करना पड़ा हो, इंजन की लाइफ जो है वो इंक्रीज हो, आपकी माइलेज प्रॉपर हो, आपकी राइडिंग प्रॉपर हो। इसलिए किया जाता है कोल्ड स्टार्ट। और कोल्ड स्टार्ट का जो स्टैंडर्ड वे है वो हर लोगों का डिफरेंट है, बट जो स्टैंडर्ड तरीका बता रहा हूँ वो 2 से 5 मिनट के लिए आपको आइडल पे गाड़ी स्टार्ट करने में स्टार्ट करके दिखाऊंगा कैसे करते हैं वो। चाहे आपकी क्लासिक हो, चाहे आपकी रॉयल एनफील्ड, कोई भी हो। मेरे पास जो आप देख रहे हैं वो इंटरसेप्टर है 650 सीसी रॉयल एनफील्ड की। मैं इसको अभी स्टार्ट करके दिखाऊंगा। इसमें किक तो नहीं आता है। अब आप चाहे किक करें चाहे सेल्फ करें, अगर आप में किक है तो किक करिए, अगर आप चोक देना चाहते हैं तो चोक दे के करिए, अगर गाड़ी नॉर्मली स्टार्ट हो रही है तो नॉर्मली करिए, ठीक है। रिक्वायरमेंट पे स्टार्ट है, मेन पर्पस है गाड़ी को एक बार 2 से 5 मिनट के लिए स्टार्ट करना। तो अभी मैं गाड़ी को स्टार्ट करता हूं, फिर हम बात करते हैं। तो सिंपल तरीका है स्टार्ट करने का, बट कुछ चीज़ ध्यान देनी है। गाड़ी जो होनी चाहिए मेन स्टैंड पे होनी चाहिए, साइड स्टैंड पे आपको स्टार्ट नहीं करना है। एंड साइड स्टैंड पे स्टार्ट मत भी करिए, अच्छा नहीं रहता, क्योंकि सारा इंजन ऑयल जो है वो एक तरफ को लीन होता है, झुका होता है। और दोस्तों गाड़ी को स्टार्ट करना है, कैसे स्टार्ट करते हैं बता देता हूँ आपको। इस तरह से आपको 2 से 5 मिनट के बीच में, डिपेंड करता है आपका टाइम कितना है। ड्यूरिंग द ब्रश, आप जब मॉर्निंग में कर रहे हो, जब आप मॉर्निंग में उठ रहे हैं तब आप चेक कर सकते हैं इजीली। एंड ये बहुत ही ईजी तरीका होता है आपके इंजन की लाइफ को ड्यूरेबल करने का और आपकी राइड को स्मूथ करने का। दोस्तों मैंने अगेन आपको बता रहा हूँ कि कई लोग ये अवॉइड करते हैं, कई लोग ये करते ही नहीं है। एंड जब भी लोग लॉन्ग राइड पर जाते हैं खास तौर से इस चीज़ को ध्यान में रखते हैं एंड बहुत लोगों को देखते हैं कि ये करना बहुत ज़रूरी होता है। दोस्तों क्या होता है, जब इंजन ऑयल जैसे आपके यहाँ पे ज़्यादा ठंडी है, ज़्यादा एकदम ठंडी हो गई है, तो इंजन ऑयल की विस्कोसिटी हल्की चेंज होती है, ठीक है। ठंडे या गर्म पे इंजन ऑयल जो होता है थोड़ा रिएक्टिव होता है। इंजन ऑयल की विस्कोसिटी जो है ठंडे या गर्म में चेंज होती है। तो इंजन ऑयल की विस्कोसिटी कैसी है, वो हर जगह ट्रैवल कर रहा है नहीं कर रहा है। जैसे ही आप गाड़ी चलाई और एकदम खींच रहे हैं आप, तो दैट टाइम में लुब्रिकेशन जो है थोड़ा टाइम तो लेता ही है हर जगह पहुंचने का। जब आप ऐसे प्रोसेस करते हैं कोल्ड स्टार्ट के, तो इंजन ऑयल जो है हर जगह पहुंच जाता है प्रॉपरली एंड आपकी गाड़ी की लाइफ इंक्रीज होती है। इसलिए मैं बोल रहा था कि आपके माइलेज, आपकी गाड़ी राइडिंग और आपकी इंजन की लाइफ, ये तीनों चीज़ जो है इस चीज़ से इफेक्ट करती है। तो अगर आप नहीं कर रहे हैं कोल्ड स्टार्ट तो करना स्टार्ट कर दीजिए एंड ये सेम प्रोसेस करिए। जिन लोगों के पास किक स्टार्ट है, किक स्टार्ट करिए सिंपल एंड अगेन 2 से 5 मिनट के लिए स्टार्ट रखिए आइडल पे। कोई एक्सीलेटर नहीं देना है उस समय, आपको कोई भी दूसरी चीज़ नहीं करनी है। मेन स्टैंड में खड़ा करना है, न्यूट्रल में दीजिए, कोई गेयर डालने की जरूरत नहीं है। तो ये है सिंपल तरीका कोल्ड स्टार्ट का। आई होप आपको समझ में आ चुका होगा। क्या आपका व्यू है इसको लेके, जरूर मुझे बताइए। कोई सजाव है, कोई क्वेश्चन है इसके लेके तो जरूर मुझे बताइए। ख्याल रखिए, ध्यान रखिए और देखते रहिए बुलेट गुरु, ऐसी बहुत सारे इंफॉर्मेटिव आपके लिए आते रहेंगे। बाय।